सांस की सबसे खतरनाक आवाज कौन सी है? ये क्रूप की बुलंद भौंकने वाली खांसी नहीं है। जब सांस शोर के साथ आ रही हो, तब भी हवा गुजर रही होती है। असल इमरजेंसी खामोश जद्दोजहद है। खामोश सांस के साथ पसलियों का अंदर धंसना, ये सांस के रुकने की हकीकी अलामत है।